आज मैं मेरा के लिए बनाने लगी हूँ कैरेट प्लस सूजी खीर। और उसके साथ ही मैं तैयार करने लगी हूँ मेरा के लिए ऑयल फॉर मसाज। हम इसमें लौंग डाल के ऑयल को गरम करेंगे, पकाएंगे और फिर इसको इसके साथ मालिश करेंगे। ठीक है। अब हमने ये बॉइल्ड कैरेट्स को मैश कर लिया विद द हेल्प ऑफ फॉर्क। अब इसको हम सूजी में डाल देंगे। इसको हम अच्छी तरह पकाएंगे। अब इसमें हम ये कैरेट ऐड कर देंगे और साथ ही चूल्हा को बंद कर देंगे। ठीक है। ये अब मैंने मेरा की फेवरेट बाउल में इसको डाल दिया है। अब आप इसमें ब्रेस्ट मिल्क भी ऐड कर सकते हैं और फार्मूला मिल्क जो कि आप यूज़ करते हैं अपने बेबी के लिए, वो भी ऐड कर